Welcome back. In one of the biggest news that we are tracking right now comes from Chhindwara in Madhya Pradesh, where we are learning that now two more cough syrups are under the probe by the Madhya Pradesh government. According to reports, Relife and Repleshly Fresh cough syrup are under the probe after authorities found excessive amount of diethylene glycol in them. According to sources, the process of immediately banning both the syrups has been initiated in Madhya Pradesh. This comes after September 26 to September 28 saw a team of drug inspectors who conducted a joint inspection of pharmaceutical establishments and hospitals in Chhindwara district. During this period, the team also sent samples of a total of 19 medicines to government laboratories for testing. The reports have now been received and this is the result. Joining me on the broadcast is my colleague चेतन सेठ. चेतन, अब मध्य प्रदेश से एक और खबर आ रही है कि दो और कफ सिरप बॉटल्स को बैन करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है. उनमें भी केमिकल कंटामिनेशन पाई गई है. तो गवर्नमेंट अब क्या कर रही है, ये उनको पता चला है कि ये कितने और बच्चों को ये प्रेस्क्राइब किया गया है? बिल्कुल, देखिए राज्य सरकार ने कोविड सिरप पहले से ही बैन कर दी। उसके बाद जो तमाम सैंपल लिए गए थे, लगभग 12 दवाइयां सरकार की ओर से जब्त की गई थी, जिनमें से 4 सैंपल जो है भेजे गए थे, जिसमें से नाइट्रो डीएक्स का सैंपल जो है ओके पाया गया था। और जो कोरिल था उसका पहले ही सरकार ने बैन कर दी, क्योंकि उसमें 48% कुछ मात्रा केमिकल्स की ऐसी थी जो मानव जीवन के लिए बेहद खतरनाक हैं। इसके अलावा अब जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें 2 कप सिरप और जो रिलाइफ है और रेपिस प्रेस है, तो ये 2 कप सिरप हैं, इनमें भी जहरीले पदार्थ पाए गए हैं जो मानव के लिए बेहद खतरनाक हैं। डाइथिलीन ग्लाइकोल करके एक पदार्थ है जो खास तौर पर पेंट बनाने में या इंडस्ट्रीज इस्तेमाल में किया जाता है, मानव जीवन के लिए खास तौर पर बच्चों के लिए बेहद ही खतरनाक होता है। तो इसमें भी ऐसी भारी मात्रा पाई गई है, तो कहा जा सकता है कि ये भी मिलावट पदार्थ है। जिस तरीके से एक सिरप से 17 बच्चों की मध्य प्रदेश में मौत हुई है, तो कहा जा सकता है कि अगर ये सिरप भी कुछ डॉक्टरों ने प्रेस्क्राइब बच्चों को अगर किया है, तो ऐसे में उनकी भी सरकार अब जांच करा रही है। राज्य सरकार ने मॉनिटरिंग करने के निर्देश दिए और छिंदवाड़ा जिले के सभी बच्चों के घर घर जाकर राज्य सरकार, महिला बाल विकास अधिकारी, स्वास्थ्य विभाग के जो तमाम अधिकारी अब जाएंगे, परिजनों से मिलेंगे, बच्चों से मिलेंगे। अगर किसी भी बच्चे ने पिछले 6 माह में अपना ट्रीटमेंट कराया है, तो उसकी जो डॉक्टर के द्वारा जो पर्चा बनाया गया था, वो पर्चा चेक किया जाएगा कि उसको कौन कौन सी दवाएं डॉक्टर के द्वारा दी गई हैं। तो कहा जाए कि राज्य सरकार अब घर घर जाके छिंदवाड़ा में सर्वे कराएगी और छिंदवाड़ा के साथ साथ बैतूल के भी जिन हिस्सों के जिन बच्चों ने छिंदवाड़ा में डॉक्टर सोनी से अपना उपचार कराया था, तो वहां पर भी जाके ऐसी जो है सर्वे राज्य सरकार कराने की तैयारी कर रही है। क्योंकि 15 बच्चों की मौत छिंदवाड़ा में हुई है, 2 बच्चों की मौत बैतूल में, कुल मिलाकर सिरप से अब तक 17 बच्चों की मौत हो चुकी है। तो कहा जाए कि बैतूल और छिंदवाड़ा में जो घटना सामने आई है, उससे राज्य सरकार अब एक्शन मोड में, क्योंकि जो सिरपों को सरकार की ओर से बैन किया गया है, वही ड्रग्स में तमाम दूसरे कंपनियों के जी सिरप चेतन, बाजारों में मौजूद हैं। तो राज्य चेतन सरकार के पास हमारे साथ बने रहे, हम आपके पास वापस आएंगे.